ये देख लो गाइस, ट्राली पलट के गाँव में। हाँ हाँ। लोग तो को बोले थे यार अच्छा चलाया कर, पलटा दिया जरा। अरे भाई वो गलती से पलट चुकी है ना भाई। गलती से क्या, गलती से नुकसान कोई गलती नहीं है। नुकसान कर दिया मेरा। हाँ भाई नुकसान हो गया। भाई ये ड्राइवर है, वो बताइए। अरे साला कैसा ड्राइवर है यार तू है। अरे भाई गलती से पलट चुकी है यार। ज़्यादा लंबू में तो है। अरे वो तो सब काट देंगे अपन। ये चल हो जा सीधी। ये हो गई। चलो बढ़िया था। हेलो भाई, अपनी एजेंसी आई थी। हाँ